in EMM files. First of all, we come to know that what is a EMM file. EMM file क्या होती है? इसको हम पहले जानेंगे. जब हम कुछ ईमेल से डाउनलोड करते हैं तो वो आउटलुक फॉर्मेट में आपका डाउनलोड हो जाता है और उसका एक्सटेंशन EML हो जाता है. EML files are the file format developed by Microsoft for Outlook and Outlook Express. An EML file is an archived email that preserves the original HTML formatting and header. Most mail clients support EML file, but if you don't have an email client installed or are using a mobile device, there are workarounds you can use to open the file. और जब ये EML extension की file आपकी download हो जाती है तो वो आपके लिए प्रॉब्लम करती है कि आप उसको ओपन कर पाइए अगर आपका आउटलुक एक्सप्रेस नहीं इंस्टॉल है और आपका आप ये एंड्रॉयड यूज कर रहे हैं. ईएमएल फाइल्स आर नॉट ओपनिंग इन आउटलुक एक्सप्रेस इवन दो इट इज इंस्टॉल. लेकिन कुछ समय में आउटलुक एक्सप्रेस में भी ये ईएमएल फाइल नहीं खुलती है. This is usually caused because another program has hijacked the EML extension. You will need to reset the file association for Outlook Express. और ये ऐसा ये इसलिए होता है क्योंकि दूसरे प्रोग्राम के द्वारा वो हाईजैक कर लिया जाता है और आपको आउटलुक के एक्सटेंशन को फिर से एसोशिएट करके रीसेट करके सेट करना पड़ता है, जिसके लिए आपको क्लोज करना पड़ेगा आउटलुक एक्सप्रेस को. और इफ इट इज ओपन and then press window plus R. Type the msimm space / rug and then press enter. This will reset the file association for Outlook Express. और फिर आपकी ये EML file Outlook Express से associate हो जाएगी. EML file should now open in Express automatically when double click. और अब जब आप इस पर double click करिएगा तो automatically ईमेल ईएमएल फाइल आउटलुक एक्सप्रेस में खुल जाएगी. चेक द एक्सटेंशन. सम यूजर हैव रिपोर्टेड दैट बैकअप क्रिएटेड विद अ विंडो लाइव मेल हैव करप्टेड ईएमएल एक्सटेंशन. कुछ समय में ऐसा होता है कि ईएमएल फाइल का एक्सटेंशन जो होता है उसके आगे डैश लग जाता है, अंडरस्कोर लग जाता है, अंडरस्कोर ईएमएल हो जाता है in place of .eml. If the email file isn't opening, check that extension is not messed up. Rename any email EML file that has a extension _ EML extension to remove the _. तब आपको वहाँ से _ हटाना पड़ेगा, तब वो फाइल फिर से Outlook Express में खुलेगी. Open the file in a mail client. अब mail client क्या है? आपका Outlook Express है या Gmail है. EML file are essentially email in the form, in the file form. This is the easiest way to open them is to use an email client such as Outlook, Outlook Express, Window, Live Mail or Thunderbird. ये सारी email की facility है जहाँ पर आपके ये file खुल सकती है. For most newer version of these program, EML file should be automatically registered so that to double click the file opens it when you open the EML file in the email client. You will be able to download any attachment that are included in the file as well as a view the proper formatting and picture. If you don't have an email client or can't open a file in your email client, read on. Or agar aapke paas email client jo hai wo install nahi hai to aap isko nahi read kar sakte. Change the extension to view in its browser. अब second method क्या है कि आप अपने file के extension को change कर लीजिए तो आपकी file जो है वो browser में दिखेगी. उसके लिए आपको अपने file के extension को EML से change करके .mst करना पड़ेगा. While other web browser can open MST files, Internet Explorer is the only one which will format them correctly. और इसको केवल Internet Explorer ही अच्छे से खोल सकता है.
This method won't allow you to download any attachment. लेकिन ये इस method में कोई भी attachment download नहीं होता. Enable file extension if you have them hidden in a window. You can check the file name extension box in the view tab of any Explorer window. In older version of Windows, open the control panel, select file folder option, click the view tab and uncheck hide extension for known file type. Right click on EML file and select rename. तो हर वर्जन में थोड़ा सी फर्क रहता है. Windows 8 में different है, और अगर इसमें ओल्डर वर्जन विंडो है तो कंट्रोल पैनल में जाकर फोल्डर के अंदर जाकर के अनचेक करके हाइड फाइल एक्सटेंशन और नोन फाइल टाइप कुछ अनचेक करना पड़ेगा, और राइट क्लिक करके ईमेल फाइल को खोल सकते हैं, ईएमएल फाइल को खोल सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं. डिलीट द ईएमएल एक्सटेंशन एंड रिप्लेस इट विद एमएसटी. विंडो विल वॉर्न यू दैट दिस कुड कॉज प्रॉब्लम विद द फाइल. अब विंडो में कैसे करेंगे इसको, डायरेक्ट हम चेंज करेंगे वो वॉर्न करेगा, बट कंफर्म दैट यू वांट टू चेंज द एक्सटेंशन. लेकिन आपको एक्सटेंशन को बदल देना है. ओपन द फाइल इन इंटरनेट एक्सप्लोरर. दिस विल यूजली बी द डिफॉल्ट प्रोग्राम फॉर एन एमएसटी फाइल. यू कैन राइट क्लिक द फाइल, सेलेक्ट ओपन इट विद द चूज इंटरनेट एक्सप्लोरर फ्रॉम द लिस्ट. An Internet Explorer will display the MHT file in virtually the same format as the EML file would appear in the mail client. अब इसको कैसे करते हैं इसको चल के देख लेते हैं. आपके पास अगर ऐसी फाइल है जिसमें EML extension है तो उसको हम use कर सकते हैं. अब इसको right click किया, इसको राइट क्लिक किया, रीनेम किया. देखिए यहाँ पर EML लिखा हुआ है, इसको उठाकर MHT कर लेंगे. अब MHT करेंगे तो ये पूछेगा इफ यू चेंज द फाइल नेम एक्सटेंशन द फाइल माइट बी अनयूजेबल, आर यू श्योर वांट टू चेंज इट. यू से यस. जब आप यस करिएगा तो आपकी फाइल खुल जाएगी. अब हम उस फाइल को ढूंढेंगे. देखिए ये फाइल बनी आपकी. इस फाइल को जब हम ओपन करेंगे तो ओपन विद करेंगे तो इंटरनेट एक्सप्लोरर आया, उसमें खोलेंगे तो ये फाइल इंटरनेट एक्सप्लोरर में खुल जाएगी. तो इस तरह से हम अपनी फाइल को खोल सकते हैं. तो ये फाइल जो ईमेल से हमने डाउनलोड की थी, ये ईएमएल फॉर्मेट में थी, इसको MHT फॉर्मेट में खोलकर इंटरनेट एक्सप्लोरर में हमने खोल दिया. सो इस तरह से इस फाइल को हम खोल सकते हैं. नेक्स्ट मेथड है कि हम एक्सटेंशन के अलावा एक टूल आता है, डाउनलोड एंड इंस्टॉल फ्री व्यूअर EML फाइल व्यूअर टूल अवेलेबल फॉर फ्री फ्रॉम द डेवलपर साइट www.freeviewer.org.eml. Now browse to folder where your EML file are located without any email client dependency. Double click on the folder. Now all EML file will get populated in order. At this point you can click on any email message to view them. अब ये जब व्यूअर आप इंस्टॉल कर लीजिएगा तो आप उस फोल्डर में चले जाइए जहाँ की EML file है. अब उस EML फाइल को आप जब क्लिक करिएगा तो वो आपकी खुल जाएगी और उसको देख पाइएगा. यू कैन ऑल्सो व्यू एनी एसोसिएटेड अटैचमेंट और ईमेल, और उस समय आप उससे एसोसिएटेड कोई अटैचमेंट भी देख सकते हैं. ये देखिए आपका ये फ्री व्यूअर EML व्यूअर का लोगो है, ये जो ओपन करता है, स्कैन करता है और प्रीव्यू करता है आपकी फाइल. नेक्स्ट मेथड है व्यू द फाइल एज अ प्लेन टेक्स्ट. अब कुछ नहीं हो पा रहा है तो आप प्लेन टेक्स्ट फॉर्म में उसको देख लीजिए. उसमें हो सकता है कि कुछ चीज़ें हैं आपको ना समझ में आए, लेकिन अगर कोई लिंक मिल जाता है तो उसको आप क्लिक करिएगा तो आप पूरी इंफॉर्मेशन को प्रॉपर वे में देख पाइएगा. इफ़ यू कांट ओपन अ फाइल इन ईमेल क्लाइंट एंड कांट कन्वर्ट इट टू ओपन इन अ इंटरनेट एक्सप्लोरर, यू कैन व्यू द फाइल एज अ प्लेन टेक्स्ट फाइल.
There will be a lot of nonsense character, but you will still be able to see the body of the message as well as any link. You won't be able to see any images or attachment. लेकिन उस समय आप कोई इमेज या अटैचमेंट को नहीं देख पाएगा. राइट क्लिक ऑन ईएमएल फाइल एंड सेलेक्ट ओपन विद. सेलेक्ट नोटपैड फ्रॉम द लिस्ट ऑफ द प्रोग्राम. फाइंड द एचटीएमएल एंड बॉडी टैग. दिस सिग्निफाई द स्टार्ट ऑफ द ईमेल मैसेज. यू कैन फाइंड द कंटेंट ऑफ ईमेल मैसेज इन दिस सेक्शन दो यू मे हैव अ शिफ्ट थ्रू सम एचटीएमएल कोड. फाइंड द एचआरईएफ tag to find the link. You can copy and paste the URL display here into the web browser to visit the link included in the EML file. तो इस तरह से आप वहाँ से लिंक को फाइंड आउट करके और वहाँ से आप अपनी इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं और उससे अटैच फाइल को भी आप EML file में फाइंड आउट कर सकते हैं. So this is the four way through which you can find out all the information. Please like, run, comment, share and subscribe my channel Ratan Agarwal IT Informer. Follow my all social media link given in the description. Join Telegram channel Tech Ratan. Go to the community and answer on poll and comment on the video. If you like it, please share to your friends. Thank you.